आपने एक दफा इरशाद फरमाया, काश मेरी उम्मत के नौजवान रेशम इस्तेमाल और सोना इस्तेमाल न करें। या लैत उम्मती लम तलबस ज़हब, काश कि मेरी उम्मत सोने का इस्तेमाल मत करे। अब बताओ, देखो कितने हैं नौजवान जो ऐसे शौक में, कुछ को पता ही नहीं कि ये इतना बड़ा हराम है, जिनको पता है तो ना अल्लाह का पता है, ना रोकने वाले का पता है, ना उसकी सजा का पता है, लिहाजा चल रही है गाड़ी,